अमोनियम नाइट्रेट और डीजल ऑयल के मिश्रण से बनने वाले एक्सप्लोसिव NFO के बारे में डीजे मसगलर 984 1 अक्टूबर 2018 में हम लोगों ने पिछले 3 वीडियो देख चुके हैं। अमोनियम नाइट्रेट का स्टोरेज, हैंडलिंग और उसका ट्रांसपोर्ट बल्क में, BMD ट्रक और साइट मिक्सिंग, कैसे इसको मिक्सिंग करना है। और आज के हम वीडियो में देखते हैं कि इसको कैसे उसमें लोड करना है, होल में, शॉर्ट होल में, और उसको कैसे चार्ज करना है और उसको कैसे फायर करना है। और अगर अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के मिक्सचर में या अमोनियम नाइट्रेट में अगर आग लग जाए तो क्या करना है, कैसे उसकी फाइटिंग करना है, और अगर मिसफायर हो गया है तो उसको कैसे हैंडल करना है, और सारे ऑपरेशन का सुपरविजन किस स्टैंडर्ड का रहेगा। ये सारी बातें हम देखते हैं हमारे आज के वीडियो में माइनिंग क्लासरूम विद तुलसीदास विश्वकर्मा में। आइए शुरू करते हैं। सर्कुलर का 28वां पॉइंट, चार्जिंग एंड फायरिंग। जितने जल्दी हो सके और जितने भी 60 होल को NFO अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के मिश्रण से के द्वारा ब्लास्ट करना है उनका, और तैयार जैसे ही मिक्सर हमारा होता है NFO का, चार्ज होते ही तैयार, मिक्सर तैयार होते ही चार्ज करके स्टेमिंग करके ब्लास्टिंग करने के लिए रेगुलेशन में जो भी प्रोविजंस या प्रावधान, जो जो तरीके, जो सावधानियां बताई गई है उनका पालन करते हुए उसकी ब्लास्टिंग कर ली जाएगी। 29वां पॉइंट, अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के मिक्सचर का सूखे शॉर्ट होल में सीधे सीधे और नमी वाले पानी वाले शॉर्ट होलों में प्लास्टिक की थैली में या प्लास्टिक के बैग में भरकर उन्हें चार्ज कर दिया जाएगा। 30वां पॉइंट, अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के मिक्सचर को शॉर्ट होल में डालते समय या डालने के लिए फाइबर या प्लास्टिक या लकड़ी की फनल या कुप्पी या चाड़ी का उपयोग किया जा सकता है, और अच्छे फ्लो के लिए एक लकड़ी का स्टेमर या स्टेरर का उपयोग करना चाहिए। 31वां पॉइंट, क्योंकि अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल का मिश्रण परंपरागत हाई एक्सप्लोसिव की तरह संवेदनशील नहीं होता है, इसलिए इसे इनिशिएट करने के लिए, डिटोनेट करने के लिए डिटोनेटिंग फ्यूज पर्याप्त नहीं होता है। इसलिए इसके प्रत्येक होल में अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के वजन से 5 से 25% के बराबर हाई एक्सप्लोसिव का प्राइमर कार्टेज या प्राइमर चार्ज का उपयोग किया जा सकता है या करना चाहिए, परंतु स्मॉल डाया वाले होल में इससे भी अधिक अनुपात की आवश्यकता हो सकती है। प्राइमिंग चार्ज, एक्सप्लोसिव और ब्लास्टिंग चार्ज, बूस्टर चार्ज नाइट्रोग्लिसरीन पदार्थ से बने हुए नहीं होना चाहिए। ऐसे होल जो 0.1 मीटर या 4 इंच डाया के या व्यास के होंगे, ऐसे होल में, या उससे कम डाया के हों, ऐसे होलों में अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल से मिक्सचर के भीतर से डिटोनेटिंग फ्यूज की एक लाइन ही गुजारना चाहिए। 32वां पॉइंट, ब्लास्टिंग हो जाने के बाद खास तौर से गहरी खानों में ठंड के मौसम में ओवरमैन और शॉट फायर यह अच्छे से, और उनके साथी जो भी इंस्पेक्शन करने जाने वाले हैं, ये सब अच्छे से सुनिश्चित कर लें, इंश्योर कर लें कि रेड ब्राउन फ्यूम्स, लाल भूरी रंग का धुआं जो कि नाइट्रोजन ऑक्साइड के खतरनाक कंसंट्रेशन का संकेत है, जो कि बहुत पॉइजनस होती है, पूरी तरह से क्लियर या साफ ना हो जाए तब तक वहाँ पर निरीक्षण के लिए
किसी को भी नहीं जाना चाहिए। जहाँ पर भी इस प्रकार के धुएं को देखा जाता है उसे साफ होने के लिए पर्याप्त समय देना चाहिए। मौसम के आधार पर हमने देखा कि मौसम अगर ठंडा है तो थोड़ा सा लेट क्लियर होता है, तो उसको थोड़ा सा पर्याप्त समय देना चाहिए। ये फंडा ये है कि पूरा धुआं क्लियर हो जाने के बाद ही वहाँ पे इंस्पेक्शन करना चाहिए और उसके ऐसा हो जाने के बाद ही कार्यस्थल पर काम शुरू करने की अनुमति देना चाहिए। 33वां पॉइंट, 33वां पॉइंट, मिसफायर्स। अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के ब्लास्टिंग से हुए मिसफायर को रेगुलेशन में मिसफायर के लिए जो भी प्रावधान प्रोविजंस या उससे जुड़े हुए जो भी कानून बने हुए हैं उन्हीं के आधार पर ऐसे मिसफायर को डील करना चाहिए। 34वां पॉइंट, फाइटिंग फायर्स इन्वॉल्विंग एक्सप्लोसिव। यदि हाई एक्सप्लोसिव और अमोनियम नाइट्रेट या अमोनियम नाइट्रेट का फ्यूल ऑयल का मिक्सचर एक ही प्रेमाइसिस में या एक ही स्थान पर रखा हुआ है और एन अमोनियम नाइट्रेट और या अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल के मिक्सचर में आग लगी हुई है, तो सबसे पहले हाई एक्सप्लोसिव को वहां से हटा लेना चाहिए। यदि यह संभव नहीं है तो डिटोनेशन की संभावना को ध्यान में रखते हुए उस स्थान के आसपास के सारे एरिया को खाली करवा लेना चाहिए और आग को जलते रहने देना चाहिए। अंडरग्राउंड एप्लीकेशन ऑफ अमोनियम नाइट्रेट फ्यूल ऑयल। 35वां पॉइंट, अमोनियम नाइट्रेट अंडरग्राउंड कोल माइंस में प्रयोग नहीं किया जा सकता है। हैजार्ड्स ऑफ स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। 36वां पॉइंट, छोटे डाया के स्मॉल डाया के होल को एनफो के मिक्सचर से चार्ज करते समय न्यूमेटिकली लोडिंग मशीन से के द्वारा किया जाता है, तो ऐसे न्यूमेटिकली लोडिंग करते समय स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा प्रीमेच्योर इनिशिएशन होने की संभावना बनी रहती है। इसलिए ऐसे उपकरण को प्रयोग में लाते समय उसका अर्थिंग कर देना चाहिए या उस उपकरण को ग्राउंड करना चाहिए और लोडिंग मशीन से जोड़ने वाला चार्जिंग होस पाइप सेमी कंडक्टिव टाइप का होना चाहिए और उसका रेजिस्टेंस बहुत ही कम होना चाहिए, जिससे पैदा होने वाली स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी को वो लिमिटेड करता रहे अर्थिंग के द्वारा और उसको बढ़ने ना दे और स्टे इलेक्ट्रिसिटी चार्ज के खतरे को देखते हुए वायर काउंटर टाइप का होस का प्रयोग नहीं करना चाहिए। उपलब्ध जानकारी के आधार पर सेमी कंडक्टिव पाइप का रेजिस्टेंस 5000 ओम्स प्रत्येक 0.3 मीटर होस की लंबाई पर होता है, जबकि पूरे होस पाइप की लंबाई के लिए 2 मेगा ओम्स पर्याप्त होता है या पर्याप्त माना जाता है। 37 और लास्ट पॉइंट, सुपरविजन। अमोनियम नाइट्रेट और फ्यूल ऑयल का मिक्सचर को हैंडल करते समय, चार्जिंग करते समय, साइड मिक्स करते समय और फायरिंग के समय ये सारे ऑपरेशन का ओवरऑल चार्ज खान के मैनेजर के द्वारा लिखित में अपॉइंट किए गए सक्षम व्यक्ति के नियंत्रण में होगा, जिसके पास कम से कम मैनेजर सर्टिफिकेट, फोरमैन सर्टिफिकेट या ओवरमैन सर्टिफिकेट होगा। तो ये वीडियो ख़त्म हो गया अमोनियम नाइट्रेट के बारे में। आपको अगर उपयोगी लगा हो, आपको लगता है
अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब एडवाइस कमेंट जरूर करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।